इस पक्षी को पहली बार देखोगे, इसका नाम कैसोवेरी पक्षी है। कैसोवेरी एक बड़ा और शक्तिशाली पक्षी है जो ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी में पाया जाता है। इसकी कुछ विशेषताएं हैं। 1. बड़ा आकार। कैसोवेरी पक्षी लगभग 1.8 मीटर तक लंबा और 65 किलोग्राम तक वजनी हो सकता है। 2. शक्तिशाली पैर। इसके पैर बहुत मजबूत होते हैं जो खतरनाक हो सकते हैं। 3. नुकीला सिर। कैसोवेरी के सिर पर एक नुकीला और कठोर कास्क होता है जो इसकी रक्षा में मदद करता है। 4. घने पंख। इसके पंख घने और कठोर होते हैं जो इसकी रक्षा में मदद करते हैं। 5. शाकाहारी। कैसोवेरी शाकाहारी होते हैं और फल, पत्तियां और अन्य पौधों के हिस्से खाते हैं। 6. अकेले रहने वाले। कैसोवेरी अकेले रहने वाले पक्षी होते हैं और केवल प्रजनन के लिए ही जोड़े बनाते हैं।